बिस्मिल्लाम असल आप देख रहे हैं वेलकम एवरी फेसबुक एंड यूट्यूब चैनल तो जी भाई और बहनों काफी परेशान नजर आ रहे हैं आ, मैं अक्सर यूट्यूब पे फेसबुक पे देखते रहता हूं आजकल जो माहौल चल रहा है कोई कह रहा है कमर्शियल बर्ड नीचे आ गया कोई कह रहा है कुछ हो गया लबड़ लब में कुछ नहीं ऐसा रह गया नुकसान हो रहा है तो आज अलहमदुल्लह वेलकम एवरी इसका सोल्यूशन लेकर आइए ठीक है और सबसे पहले बता दू मुझे थोड़ा सा तफसीलन समझाना होगा इसमें थोड़ी सी वीडियो लंबी होगी तो जिस भाई को या बहन को अगर लगे कि वीडियो लंबी है तो आपके पास ऑप्शन है स्किप करने की आप स्किप करके आगे करके देख सकते हैं क्योंकि ये वीडियो जो मैं बना रहा हूं ना काफी ज्यादा मुझे मैसेजेस आए थे भाइयों के बहनों के और खास करके जो न्यू फैंसियर है ठीक है अब न्यू फैंसियर कह रहे थे कि क्या हम आज के दौर में इस टेंशन वाले माहौल में लबड़ का काम कर सकते हैं कोई तो ऐसी पेयरिंग लगा सकते हैं जिससे हमें प्रॉफिट हो जैसा कि आज से दो चार साल पहले देखा जा रहा था हर बंदा कमा रहा था तो अब हर बंदा कह रहा है कि शायद इसमें यार कुछ कमाई नहीं है ये है वो है तो अभी भी हम लोगों की ये सोच गलत है ठीक है और आप लोगों ने परेशान नहीं होना अल्हम्दुलिल्लाह वहाब भाई और वेलकम एवरी की पूरी टीम आप लोगों के साथ है और आज मैं खूस तीन ऐसी पेयरिंग आप लोगों को बताऊंगा इंशाल्लाह जो आज आप अच्छे पैसे कमा सकते हैं 2024 कह लें 2025 में कह लें और फ्यूचर पेयरिंग भी कह सकते हैं इससे इंशाला तला आपको आज भी काफी ज्यादा प्रॉफिट होगा अब आप लोगों ने पूरी वीडियो देखनी है शुरू से लेकर एंड तक मैं आपको तीन पेयरिंग बताऊंगा ठीक है उनके नाम बताऊंगा और आपको एक्सप्लेन करूंगा और दूसरी चीज उसके साथ मैंने नॉर्मली रेट भी बताए हैं ताकि आप लोगों को प्रॉपर समझ आ सके ठीक है ताकि हम किस रेट पे बर्ड बाय करें और किस रेट पे सेल करें तो हमें कितना प्रॉफिट होगा तो यू समझ कि मैंने उनकी फिजिबिलिटी भी बनाई है ठीक है काफी लोगों को फिजिबिलिटी समझ नहीं आती है वो समझते हैं कि पता नहीं यार ये रेट है, वो रेट है है वो जैसे कि मैंने काफी पिछली वीडियो में बताया था कि फिजिबिलिटी हमारा एक आइडिया होता है कि इस रेट पर अगर हम ये काम करेंगे तो हमें प्रॉफिट हो सकता है तो मैंने आप लोगों को तीन पेयरिंग बताई है जिसमें से इनशाला दो पेयरिंग ऐसी हैं जो आपके अपने शेड पे पड़ी होंगी एक शायद ना हो ठीक है वो ऐसी पेरिंग है जो आपके पर पड़ी हुई है ठीक है लेकिन हमने उसको यूज कैसे करना है तो चले अब हम स्टार्ट करते हैं और है? कुछ लोग कह रहे हैं जी डेको पंद्रह ले पंद्रह का, कुछ का रहे है कुछ बीस हैं कुछ पच्चीस का सेल कर रहे हैं तो मैंने इसका एवरेज निकाली है ट्वेंटी बीस हजार पे का भी बढ़िया सेल कर रहे हैं यहां पर अगर लेना चाहते हैं तो ठीक हो गया मार्केट को देखते हुए तो इस टाइम यह देखिए बीस हजार का लगाया और करीम इनो भी मैंने बीस हजार का लगाया तो पेयर कॉस्ट हमें कर रही है यानी कि चालीस हजार मिल जाएगा मार्केट में यहां अगर आप नई पेयरिंग करना चाहते हैं अपने बर्ड जो है आप बीस बीस हजार रुपए पे सेल करना चाहते हैं अच्छा इसके साथ मैं एक और चीज आप लोगों को ऐड कर दू हर चीज का एक वक्त होता है सबसे पहले तो हम लोगों को यह समझ नहीं आती कि हमें बर्ड कब लेना है और कब सेल करना है ठीक है अभी मैं कमर्शियल बर्ड की बात कर रहा हूं डेक इनो टू करीमो ऐसे छह महीने पीछे चले जाए सत्तर पचहत्तर अस्सी कह लें या आप साठ हजार का कह ले तब यह बर्ड सेल हो रहा था महंगा ठीक है महंगे से मरात कर ले बर्ड का काम यह रेट था तो हर बंदा ले रहा था पीछे चले जाए साल चल जाए पीछे दो साल पीछे चले, चले जाए हर बंदा कह रहा था कि यार ये मैं पेड़ ले लू सत्तर का आता है यार पचहत्तर का आता है मैं ले लेता हूं ठीक हो गया अब इस टाइम बर्ड सस्ता हुआ है अब हर बंदा कह रहा है मैं बर्ड निकाल दू बर्ड सेल कर दू ठीक है सबसे पहले तो इस चीज को आप समझे इस टाइम आपके लिए या न्यू फैंसर के लिए परचेजिंग का टाइम है सबसे बेस्ट क्यों कि जो बर्ड हमें सत्तर अस्सी हजार का मिल रहा था आज हमें वो चालीस हजार रुपए का पेयर मिल रहा है तो इस टाइम वो बेस्ट है ठीक है इस टाइम आप उसको खरीदें या अगर आपसे सेल करना है ना तो सेल ना करें उसको होल्ड करें ठीक हो गया होल्डिंग पावर का भी आप लोगों को मैंने बताया हुआ है या उसको होल्ड कर ले जब जो आपने चालीस हजार का पेयर सेल कर रहे हैं ना अब मैं आपको जो पेयर बता रहा हूं ना यही वाला इसको देखिए इसका फायदा क्या होगा अब यहां पे जब हमने चालीस हजार का ये पेयर लिया है डेकिनो टू क्रीमिनो जो कि हर बंदे का ख्वाब था आज ये वक्त है अपना ख्वाब पूरा करने का तब हर बंदा सत्तर अस्सी हजार का पेयर नहीं ले सकता था और आज इजिली ले सकता है अच्छा जी अब यहां पे देखिए मैंने लगाया है कि डेक इनो और ये भी मैं बता दूं कि मैंने प्राइजेस काफी कम लगाई है अब डेक इनो फॉर एग्जाम्पल यार दस हजार का भी अगले साल अगर सेल हो करीमिनो भी कहते हैं जी दस हजार का सेल हो रहा है ठीक हो गया और अल्बाइनो रेड आई पॉसिबल ब्लू टू ये मैंने बीस हजार का लगाया अब आप पंद्रह का भी सेल कर सकते हैं ठीक है अल्बाइनो स्प्लिट इनो कर लें अल्बाइनो ब्लैक आई जो स्प्लिट इनो होगा वो भी इसमें से पॉसिबल ब्लू टू आएगा ठीक है वो आप पंद्रह हजार का कर लें ठीक हो गया अब आप इसको अगर टोटल करते हैं तो 55,000 अर्निंग इन वन क्लच यानी कि एक क्लच में आपके पास पचपन हजार आता है ठीक हो गया इसमें से आप 15,000 और खत्म कर दें यार अगर आपको रेट महंगा लग रहा है जी यार नहीं इतने का सेल नहीं होगा पॉसिबल बिली टू पंद्रह का होगा मैंने वो भी निकाल दिया फोर्टी भी आपको अगर बच जाए तो बैजन लगाया कितना है चालीस हजार चालीस लगा के अगर आपको पहले क्लच में चालीस हजार आ जाए तो रकम डबल ठीक होगा इस चीज को गौर से समझे ठीक है हाँ जिन लोगों ने दो साल पहले लगाए तीन साल पहले लगाए वो कहेंगे यार हमने लगाया था बड सस्ता हो गया तो भाई जान जब भी आप बड़ लगाते हैं ना तो एक साल पूरा होता है आपके पास अगले साल जाके वो कम होता है तो साल आपके पास जो गैप होता है ना वो उसको कमाने के लिए होता है ठीक है और हर काम में नफा भी है और नुकसान भी है इसलिए अल्लाह ताला ने जो रिस्क हलाल है ना उसके अंदर नफा नुकसान रखा हुआ है अच्छा जी अब यहां पे आ जाए अगर आप तीन क्लच लेते हैं फोर्टी थाउजेंड के हिसाब से ठीक है और अगर चालीस हजार रुपए का एक क्लच बनता है तो तीन क्लच एक लाख बीस हजार के बनते हैं अब यहां पे कुछ लोग कहेंगे यार मोटैलिटी आती है ये होता है दाना इतना महंगा हो गया वो हो गया तो यार ये हमें समझ नहीं आ रही फिजिबिलिटी चले मैं और आसानी कर देता हूं आप पूरे साल में मैं तीन क्लच कह रहा हूं भाजने एक क्लच ही समझ लिया पूरे साल में सिर्फ चार बच्चे आपके अगर सर्वाइव होते हैं ना जो ये मैंने बताए हैं वही फोर्टी थाउजेंड बन रहा है ठीक है हम लोगों की पता क्या है क्या सोच बन गई हुई है कि यार चालीस लगाया तो चार लाख आए दो लाख लगाया तो बीस लाख आए ठीक है, है? अल्लाह ताला किसी को देता और किसी को नहीं देता अलहमदुल्ला करना चाहिए अगर हमारे पास फोर्टी में हमने पेड़ लगाया और साल बाद हम कहते हैं जी देखिए मेरे अलहमदुल्ला बड़े अच्छा मैंने सिस्टम रखा हुआ है मैं तो तीन क्या मैं पांच पांच छह क्लच लेता हूँ ठीक है मैं उनके लिए बता रहा हूँ जो न्यू फैंसी रहे हैं या जिन लोगों को समझ नहीं आती है वो कहते जी हमारे चार बच्चे पूरे साल में बचे हैं तो तब भी चालीस के साथ आपने चालीस कमा लिया तो अल्हमद आज भी इस टाइम भी आप डेकिनो टू क्रीमिनो पेयरिंग कर सकते हैं ठीक है आज से दो साल पीछे चल जाए तो लोग ये पेयरिंग नहीं करते थे वो कहते थे अल्बाइनो रेड डे के साथ हम डेक इनो लगा लेते हैं पार बिलुस्प्लेट इनो लगा लेते हैं तो इस पेयरिंग का फायदा दूसरा क्या है इसमें से कोई भी मास्किंग वाला बर्ड नहीं आएगा जब बर्ड सस्ता होता है ना तो फिर टॉप क्वालिटी उसमें हम देखते हैं ठीक है अब आपको इसके साथ पार बिलुस्प्लेटिनो लगाने की जरूरत नहीं है अगर वो लगाना चाहते हैं वो आपकी मर्जी है ठीक है जैसे पाइड हो गया दूसरे बर्ड हो गया आपने सीधा डेक टू करीमिनो लगाया तो उसमें से आपके पास यही बर्ड आएंगे डेक और क्रीमिनो। उसके अलावा जितने बर्ड आएंगे ब्लू सीरीज में वो पॉसिबल ब्लू टू होंगे और आज अलहमदल इस तरह की अच्छी पेयरिंग से अच्छी अर्निंग कर सकते हैं तो मुझे काफी भाई और बहनों ने पूछा कि हम सस्ती पेयरिंग कौन सी लगाए मैंने आपको बता दिया डेक इनो टू करीमिनो लगाए बेस्ट है कुछ लोग कह रहे थे कि हम उससे अच्छी पेयरिंग लगाना चाहते हैं हमें वो बता दें कि वो कौन सी पेयरिंग होगी और कुछ ऐसे बहन भाई थे जो कह रहे थे हम अच्छी इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो उनके लिए भी मैंने नंबर थ्री पे पेयरिंग बनाई है तो चले अब हम स्टार्ट करते हैं नंबर टू की पेयरिंग अभी आप स्क्रीन पर देख सकते हैं अब यहां पर देखें मेल है या फीमेल है सेम रिजल्ट आएगा पार ऑफ मिलू ऑफलाइन सप्लिट फैलो का आप मेल ले लें और फीमेल पार बिलू अपलाइन पेल पलो विजुअली अपलाइन भी और पेल पेलो भी चाहे ये मेल हो या फीमेल हो चेंज कर लें कोई शुनिया सेम रिजल्ट आएगा अब यहां पे देखें मैंने आपको बताया है कि जी पचास हजार रुपए का आपको अंदाजन आजकल टॉप क्वालिटी का बर्ड मिलेगा जिसकी मास्किंग ना हो ठीक है और फीमेल आगे मैंने बताइए एक लाख पचास हजार रुपया बकाया दस बीस हजार ऊपर नीचे कर लें हर किसी का अपना रेट है ठीक है पेड़ कॉस्ट हमें कर रहा है जी दो लाख रुपए का ये हमें पेड़ पड़ेगा दो लाख रुपए का ठीक हो गया अब यहां पर आए जो इसमें मजे की बात मैंने आप लोगों को बताई है अब यहां पे मैंने वो रेट बताए हैं तो जो आप लोग भी देखेंगे कहेंगे यार इस रेट पे हम सेल करें अब आपको मैं उसका फायदा बताता हूं पहले अब यहां पे देखिए मेल अगर आपके पास पार बिलो ऑफलाइन सबलिट पेल फैलो आता है मैं कहता हूं अगले साल पच्चीस हजार का सेल करना है ठीक है पार बिलो अपलाइन टेल फेलो विजुअली बर्ड आया है तो मैं कह रहा हूं पचास हजार का सेल करें ठीक हो गया अब इसी तरह आप नीचे देखें बिलो ऑफ लाइन टेल फेलो पॉसिबल बिलू टू पॉसिबल बिलू टू वो भी मैंने कहा पच्चीस हजार का सेल करें और नंबर फोर पे आता है बिलो ऑफ टेल फेलो विजुअली बर्ड पॉसिबल बिलू टू पचास हजार रुपए का अब मैंने ये रेट क्यों लगाए हैं मुझे पता है ये मैंने बहुत कम रेट लगाए हैं लेकिन वजह क्या है आप लोगों को समझाना था अब आप लोग मुझे यह मेल या फीमेल हालांकि मेल का रेट ज्यादा होता है मैंने उसको भी पचास हजार लगाया अब आप लोग जितने भी भाई और बहने देख रहे हैं ना पूरा पाकिस्तान आप लोगों के पास पड़ा है सब ब्रीडरों के नंबर होंगे सब ब्रीडरों की आपके पास यूट्यूब होगा फेसबुक होगा देखें फोन मारे और पूरा पाकिस्तान पड़ा मेरा चैलेंज आज जाके ढूंढे ढूंढे और हम लोगों ने जी हमें पार बिलू ऑफलाइन पेल फैलो का मेल या फीमेल पचास हजार फिफ्टी थाउजेंड में दे दे ठीक है कोई भी नहीं देगा इसी तरह बिलू ऑफलाइन पेल फैलो पॉसिबल ब्लू तू छोड़े ब्लू ऑफलाइन पेल फैलो पचास हजार रुपए का मुझे पाकिस्तान में ढूंढ के दिखाएं कोई बंदा नहीं देगा जिनके पास ये चिक्स निकले हुए हैं ना वो पता कहेंगे यार ये भाई पागल है यार ये की बात कर रहा रहा है है ये क्या कह रहा? अब आप लोगों को मैं बताना चाह रहा हूं कि हम लोग ना शुक्रे हैं अब पचास हजार का को कोई देगा कोई भी नहीं देगा अब अब लोगों को मैं बता रहा हूं कि इस रेट पर आपने बड सेल करना है अगर आप इस रेट पर सेल करना चाहते हैं अगले साल की मैं बात कर रहा हूं ठीक है तो भाई जान हाथों हाथ आपका बड बिकेगा हम लोगों ने क्या किया होता है भाईजन ये वहां भाई ने दो लाख का हमें पैर बताया तो भाईजन मुझे डेढ़ लाख की फीमेल पड़ी है तो मैंने भी डेढ़ लाख की सेल करनी है तो भाईजन बैठे रहो सेल होती है तो करो नहीं होती है लाख की कर दो भाई नहीं होती तो पचास हजार की सेल कर दो ठीक है अब यहां पर आए यहां पर मैंने पावर बिलो अपलाइंस सब्लिट पे फैलो पच्चीस फिर 50 25 और 50 50 पचास एक लाख और 25 25 पचास हजार टोटल करेंगे तो एक लाख पचास हजार की अर्निंग हो रही है किन रेटों पे चोरों वाला रेट मैं बता रहा हूं बात मेरी समझिएगा चोरों वाला रेट क्यों बता रहा हूं क्योंकि इस रेट पर आपको खुद समझ आएगी कि भाईजन मार्केट में पता करके कर देखें अगर आपको कोई नहीं दे रहा तो पाकिस्तान में अगर दो चार छह आठ दस बंदे हो तो भाईजन हम देते हैं तो भाईजन ये बर्ड आपके पास रुकेगा नहीं हाथों हाथ निकलेगा अब आपने लगाया दो लाख पहले क्लच में आपके पास एक लाख पचास हजार आ गया ठीक हो गया अब अगर आपके पास तीन क्लच चाहते हैं मैं फिर कहना चाहूंगा मैं पांच से छह क्लच लेता हूं आप लोगों को हमेशा मैं कम बताता हूं अगर मैं यहां पर छह क्लच लिख दू ना तो भाई जिन लोगों को समझ नहीं आनी है बाकी अल्लाह तला आंख में बेहतर करे एक लाख पचास हजार का एक क्लच था तीन क्लच बन गया हमारे चार लाख पचास हजार दो लाख लगाया था बहजन दो लाख ही बच जाए इसमें से आपके जितने दिल करता है बच्चे मार दें अक्सर लोग कहते ना यार डेड इन हो गया बच्चे निकल के मर गए रेड आई सर्वाइव नहीं होते हैं ठीक है तो बहजन तीन क्लच चार बच्चे मैंने बताए हैं तो चार चीज बारह बच्चे बनते हैं बारह में से आठ मार दें आप ठीक है चार मार दें चार डेड इन कर दें ठीक है चार बच्चे भी बच जाए ना तो दो लाख के साथ दो लाख आ रहे हैं किन रेटों पे चोरों वाले रेट बता रहा हूं मैं पचास हजार चोरों वाला रेट क्या कह रहा हूं कि अगर आपकी चोरी का बड़े ना तो वो अगला इंसान ऐसे ही कहेगा हम लोग समझना नहीं चाहते हम लोग कहते हैं भाई जन बस दो लाख का पेड़ लिया इसमें से चार बच्चे आए दो पेड़ आए तो भाई दो दो चार लाख का सेल करूंगा ऐसे नहीं होता भाई जन वेलकम एवरीन कभी रोना दोना दिखाया आपको वेलकम एवरी लुट गई बर्बाद हो गई ये हो गया वो हो गया मैं रोना शुरू कर दूं मैंने इतनी इन्वेस्टमेंट की इतना कम हो गया भजन जिसने कारोबार करना है ना उसका जेन भी कारोबारी होना चाहिए मैं जब बढ़ लेता हूं ना मेरा पहला जेन होता है मैं इतने का ले रहा हूं ना इसको हाफ कीमत में सेल करूंगा आपको जब मैं बड़ बता रहा हूं ना दो लाख का ये ले लें या डेढ़ लाख का ले लें वो मैंने भजन चार चार पांच पांच लाख का खरीदा हुआ है लेकिन मैं उसको कभी इस नजरिए से लेकर चलता नहीं हूं कि पांच का लिया तो पांच का ही बेचना है दस का लिया तो मैंने दस का बेचना मैं सोचता तो हूं दस का लिया भाई पांच का बिक जाएगा पांच का नहीं तो यही दो तीन लाख का भी बिका ना तो इंशाला तला दो लाख में पैसे पूरे कर लेंगे तो अब आपको मैं फाइनली नंबर थ्री की पेयरिंग दिखाता हूं अब यहां पे मैंने बताया है एक्वा एक्वाबर्ड के बारे में एक्वा बी वन ऑपलाइन सिंपल एक्वा बी वन ऑपलाइन मेल हो फीमेल हो कोई इशू नहीं है साथ में आपने पार बिलू ऑपलाइन पेल फैलो ठीक है मेल लगा ले फीमेल लगा ले सेम रिजल्ट आएगा दोनों तरफ ऑफलाइन है अब मार्केट में बाइजन यह भी कोई कह रहा है डेढ़ का कोई दो का कोई ढाई का क्वालिटी काफी मैटर करती है बहरहल मैंने इसकी एवरेज लगाई है दो लाख रुपया ठीक हो गया अब आगे आ जाए फीमेल जैसे मैंने पीछे भी बताया है एक लाख पचास हजार की मैंने फीमेल लगाई है फिर से बीस पच्चीस हजार रुपया ऊपर नीचे हो सकता है क्वालिटी के हिसाब से मेरा मकसद आप लोगों को प्राइस बताना नहीं है आप लोगों को समझाना है ठीक है ये मैं कोई प्राइस नहीं आप लोगों को बता रहा हूं सिर्फ समझा रहा हूं अच्छा जी ये पेड़ हमें कोर्स कर रहा है जी तीन लाख पचास हजार रुपए का ठीक हो गया अब इसमें से हमारे पास सिक्स कौन से आएंगे एक्वा बी वन ऑपलाइन सप्लिट पेल फैलो ठीक है एक्वा बी टू ऑपलाइन सप्लिट पेल फैलो और उसी तरह पार बिलो ऑपलाइन सप्लिट पेल फैलो और बिलो ऑपलाइन सप्लिट पेल फैलो अब फिर आ जाते हैं चोरों वाला रेट अब यहां पे देखिए एक्वा बी वन अप्लाइन सप्लिट पेल फेलो एक लाख रुपए का मैंने कहा है कि आप लोगों ने सेल करना है फिर निकलना है अपने घरों से जाके पूरा पाकिस्तान पड़ा है जाके ढूंढे इस टाइम मेरी वीडियो देख कर आप दो चार बंदों को जिसका भी आपके पास नंबर है यार फोन मारो उसे पता करो फिजिकली चक्कर मारो देखिए आपने अगर पैसे लगाए हैं तो थोड़ी सी मेहनत करें पहले उसका रेट पता करें कि आया वहां भाई जो वेलकम है अभी बता रही है या सही भी है कि बस अपनी तरफ से बस ऐसे बातें करते जा रहे हैं तो पता करें कि भाई जान हमें बी वन ऑफलाइन सप्लिट पेल फैलो टॉप क्वालिटी का मास्क ना हो एक लाख रुपए में मुझे दे दें अब दूसरे बर्ड की तरफ आते हैं एक्वा बी टू ऑफलाइन सप्लिट पेल फैलो एक लाख पच्चीस हजार रुपए का यहां पे मैंने प्राइस लगाई है काफी लोगों को अभी इसके बारे में पता नहीं है इंशाल्लाह टाइम मिला तो मैं आप लोगों को समझाऊंगा कि बी वन और बी टू में फर्क क्या है और बी टू क्यों महंगा होता है अच्छा जी अब यह भी बर्ड आप मार्केट से पता कर सकते हैं एक्वा इन भी हो और सप्लिट पेल फैलो हो ठीक है एक लाख पच्चीस हजार रुपए का इस टाइम आप पता कर सकते हैं मार्केट में मिल रहा है नहीं मिल रहा है अगर नहीं मिल रहा है तो भाई भैजन क्यों ना हम ऐसा बर्डर लगाएं कि तो जो कोई भी दे रहा वो मैं दूंगा समझ रहे मेरी बात ये मैं न्यू फैंसर के लोगों के लिए बता रहा हूं अब नीचे आ जाए भैजन वोइ उसी तरह और बिलो ऑफलाइन स्प्लिट पेल फैलो पच्चीस हजार का बिलो ऑफलाइन सप्लिट पेल फैलो पच्चीस हजार रुपए का ठीक है अब आप इसको टोटल करते हैं तो दो लाख पचहत्तर हजार रुपया बनता है फर्स्ट क्लच में और इस पेल की आपको अब आप मैं मजे की बात बताता हूं क्या चीज है इसके पेरेंट्स की तरफ आए एक्वा बीवन अपलाइन सिंपल वर्ड है सेपरेट पेल फैलो नहीं है पार बिलो अपलाइन पेल फैलो विजुअली फीमेल है ठीक है यानी कि इस पेयरिंग में से जितने चिक्स आएंगे सब सप्लिट पेल फैलो आएंगे कोई विजुअली पेल फैलो नहीं आएगा रेड आई बर्ड इसमें से नहीं आएगा तो सर्वाइवल रेशियो इसकी बढ़ जाएगी जितने बर्ड आएंगे ब्लैक आई होंगे और स्प्रिट पेल फैलो कंफर्म होंगे ठीक हो गया अब इसमें से चिक्स का मरना भी कम होगा और प्रॉफिट ज्यादा आएगा अब यहां पर देखिए दो लाख पचहत्तर हजार मैंने आप लोगों को पहली यानी कि फर्स्ट क्लच में अर्निंग बताई है अब यहां पर अगर तीन क्लैच हम लेते हैं तो तीन क्लैच दो लाख पचहत्तर हजार के हिसाब से आठ लाख पच्चीस हजार रुपया सालाना कह लें सीजन का कह लें यह अर्निंग बनती है अब यहां पर देखिए अब ये एक लाख एक लाख पच्चीस हजार रुपया मैंने कम करके रेट बताया भाईजान आप लोगों ने तीन लाख पचास हजार रुपए पे की पेरिंग की है ठीक है और दो लाख पचहत्तर हजार रुपए आपको उसमें प्रॉफिट आ रहा है ठीक हो गया अब अगर आप तीन कराई लेते हैं तो आठ लाख पच्चीस हजार रुपया बनता है मैं फिर वही कहना चाहूंगा बैजन तीन लाख पचास हजार है ना पाकिस्तान में मुझे कोई ऐसा कारोबार दिखाएं जो आपने साढ़े तीन लाख लगाया और साल भर साढ़े तीन लाख कमाया बात फिर वही आ जाती है दस लाख के साथ दस लाख कमा लिया ऐसा कोई कारोबार नहीं है पाकिस्तान में अब फिर इसका मैं बताता चलूं कि बैजन आठ लाख पच्चीस हजार में फिर निकालो यार डेड इन शैल फिर निकालो बिजली के बिल फिर निकालो दाने के बिल जो आपका दिल करता निकाल ही जाओ आप निकालते निकालते थक जाओगे लेकिन प्रॉफिट नहीं खत्म होगी क्योंकि अक्सर लोग पूछते हैं यार बाबा दाने का खर्चा यार ये छोटी मोटी चीजें हैं हां ये तब परेशानी होती है जब तो आपने पेड़ ही पांच हजार का लगाया है छह हजार का लगाया दस हजार का लगाया जिसका चिक्स ये हजार बारह सौ का बिकना है उसमें टेंशन होती है कि यार ये दाना महंगा पड़ेगा जब आपके पास चिक्स बीस पच्चीस हजार का निकल रहा है ना तो बाद जान फिर दाना बिजली ये कूलर ये ए सी भी कह ले ये कोई मैटर नहीं करता तो जी भाइयों और बहनों उम्मीद करता हूं आप लोगों को समझ आगे होगी ये मैंने जितना कुछ बताया आप लोगों को समझाने के लिए बताया है ठीक है ये प्राइस नहीं है लेकिन आप लोगों को मैंने ये चीज बताई है अगर आप लोग आज के दौर में भी पैसा कमाना चाहते हैं तो इस तरह आप लकबड़ में आज भी अच्छा खासा पैसा कमा सकते हैं बकाया आपके सामने है मुल्क के हालात क्या हैं अल्लाह ताली हम पर और हमारे मुल्क पर रहम करे आमीन दरअसल मुल्क की हालात ऐसे हैं हर कारोबार डोन है ठीक हो गया अब इसका मतलब ये नहीं है कि हर कारोबारी भाई खत्म हो गया ये कारोबार नहीं करना अब ये कुछ दिन पहले वैसे अचानक लिए मुझे ना नजर आया था ये सोलर पैनल न, वीडियो चल रही थी मैं देख रहा था उस मैंने देखा शायद आप लोगों को काफी को पता होगा Uh, कह रहे हैं जी के जो सोलर पैनल पहले 18 लाख का था आज वो 10-12 लाख का मिल रहा है 50 परसेंट कुछ लोग कह रहे हैं जी सस्ता हो गया है ठीक है अब तब भी लोगों ने कुछ ना कुछ इन्वेस्टमेंट की होगी अब किनों के पास माल पड़ा होगा रेट गिर गया अब उसका मतलब क्या है सोलर पैनल वाले सारे बाहर निकल आए खत्म कर दो ये कारोबार कोई नहीं करेगा सोलर पैनल बढ़ गया जैसे आजकल के हर बंदा कह रहा है कि यार सोलर पैनल ना ले खत्म हो गया कारोबार बंद कर दें कुछ भी नहीं है भाई जन आज भी वो लोग काम कर रहे हैं ठीक है और कितने कारोबार है यार कोई कारोबार ले लें मुझे बताएं कि कोई भी एक कारोबार ले लें आप पाकिस्तान में हर तरह नफा और नुकसान है और कुछ हमारे मुल्क के हालात है उसका मतलब ये नहीं होता कि ये कारोबार खत्म हो गया ये कारोबार हो गया देखिए जिससे अल्लाह ताला हमें रिस्क दे रहा है और इसके हलाल दे रहा है अल्हम्दुलिल्लाह कभी भी उस कारोबार की बुराई मत करें ठीक है अगर आपका यार दिल नहीं मानता कोई जबरदस्ती नहीं करता आपके साथ उसको छोड़ दो यार छोड़ दो यार कारोबार कोई और कारोबार कर लो अल्हम्दुलिल्लाह निकल जाओ अच्छा कारोबार छोड़ना भी नहीं और उसकी मुखालफत भी करते रहना साथ साथ बोलते भी रहना अगर भाई जान आपको प्रॉफिट नहीं हो रहा आपके नसीबों में है अगर नहीं हो रहा तो उसको छोड़ दो छोड़ना भी नहीं है अल्लाह माफ करे गालियां भी निकालनी है फ्लाम ब्रीडर ऐसा है फलाम ब्रीडर ऐसा है ये कर दिया वो कर दिया हमें ये बताया था हमारी कोशिश होती है कि हमारे जितने फैंसियर हैं न्यू हैं ओल्ड हैं उनको हम अपना मशवरा दे ये जो मैं वीडियो बना रहा हूँ मैं आप लोगों को अपना नाकद सा जो मेरा तजर्बा है वो बता रहा हूं कि अगर आप इस हिसाब से चलेंगे तो इंशाल्लाह ताला अल्लाह ताला बेहतर करेगा कुछ ऐसे लोग भी हैं जो इस फील्ड में पैसा भी कमा रहे हैं और इसकी बुराई भी कर रहे हैं तो ऐसे नाशुकर लोग भी होते हैं अल्लाह ताला उनको भी अपने हिफ्ज मान में रखे हमें भी रखे और अल्लाह ताला हम सबको हिदायत दे आमीन तो आज की वीडियो में यहीं पर खत्म करता हूं कि पॉजिटिव रहें पॉजिटिव सोचें और अगर आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो कमेंट जरूर कीजिएगा लाइक कीजिएगा और जो आप जैसे और भाई और बहनें परेशान हैं समझ नहीं आ रही है उनको ये वीडियो जरूर शेयर करें इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि काफ़ी लोगों को हेल्प हो सके दूसरा काफ़ी टाइम से मैं बिजी था और आगे भी अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के हुक्म से रमज़ान आने वाला है उसमें हम फिर मसरूफ हो जाते हैं टाइम नहीं मिलता तो इसलिए मैंने कहा कि एक वीडियो बना दूं ताकि काफ़ी लोगों को जो परेशानी है वो हल हो सके तो उम्मीद करता हूँ इंशाल्लाह शाम तो आप लोगों को इस वीडियो से काफी हेल्प हुई होगी हमें अपनी दुआओं में याद रखें इंशाल्लाह फिर मुलाकात होगी अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह वेलकम एवरी की ब्रॉडकास्ट लिस्ट में ऐड होने के लिए ये दिए गए नंबर आपने इन पर रबा करना है सबसे पहले आपने ये जो नंबर देख रहे हैं दो नंबर आ रहे हैं खालिद साहब का और अब्दुल्ला का इनको आपने अपने मोबाइल में सेव करना है वेलकम एवरी के नाम से उसके बाद आप लोगों ने अपना नाम और शहर लिख के आपने भेज देना है ठीक है बोर्ड का लिस्ट में ऐड होने का फायदा क्या होगा जो भी मैं बर्ड फोर्स सेल करता हूं, सबसे पहले मैं अपनी बोर्ड का लिस्ट में ही डालता हूं, ठीक है क्योंकि मेरी कोशिश होती है कि सबसे पहले जो लोग मेरे साथ अटैच है उन तक मेरे बर्ड पहुंचे हर बर्ड मैं यूट्यूब पे नहीं लगा सकता ज्यादातर मैं अपनी बोर्ड का लिस्ट में ही लगाता हूं